हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पे जो साउथ एशिया की जियो पॉलिटिक्स में हलचल मचा रहा है। इंडिया के रीसेंट मॉक मिलिट्री ड्रिल्स ये क्या सिग्नल दे रहे हैं? क्या ये सिर्फ एक रूटीन एक्सरसाइज है या फिर पाकिस्तान के लिए एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है? और सबसे बड़ा सवाल, क्या इंडिया किसी बड़े स्ट्रैटेजिक रिस्पॉन्स की तैयारी कर रहा है? ये टॉपिक सिर्फ न्यूज़ हेडलाइंस तक नहीं रुकता। ये एक ऐसी कहानी है जो हिस्ट्री, स्ट्रैटेजी और इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ जुड़ा हुआ है। और अगर आप यूपीएससी डिफेंस एग्जाम्स या करंट अफेयर्स के स्टूडेंट्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए गेम चेंजर होने वाला है। सो ग्रैब योर नोटबुक एंड चलिए शुरू करते हैं। पहले तो समझते हैं कि ये मॉक मिलिट्री ड्रिल है क्या चीज। रिसेंटली न्यूज आई कि इंडिया ने अपने बॉर्डर स्टेट्स गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू एंड कश्मीर में सिविल डिफेंस मॉक ड्रिल्स प्लान किए थे, जिसका नाम था ऑपरेशन शील्ड। ये ड्रिल्स थर्सडे मई 29, 2025 को होने वाले थे, लेकिन लास्ट मिनट पे इन्हें पोस्टपोन कर दिया गया। रीजन एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस बताए गए यहाँ पे। क्या ये सच में सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव ग्लिच था या इसके पीछे कोई बड़ा गेम प्लान है? ऑपरेशन शील्ड का मकसद था इमरजेंसी रिस्पांस कोऑर्डिनेशन टेस्ट करना, सिविलियन इवैक्यूएशन प्रोटोकॉल्स चेक करना और इंटर एजेंसी कम्युनिकेशंस को स्ट्रॉन्ग करना, स्पेशली क्रॉस बॉर्डर हॉस्टिलिटीज या टेररिस्ट अटैक्स के सिनेरियो में। ये ड्रिल इतना बड़ा था कि इसमें एयर रेड साइरन्स, टेम्पररी ब्लैकआउट्स और सिविलियन ट्रेनिंग एक्टिविटीज शामिल थी। लेकिन ये ड्रिल अचानक पोस्टपोन क्यों हुई और इसका पाकिस्तान के साथ क्या कनेक्शन है? इसके जवाब के लिए हमें थोड़ी हिस्ट्री में जाना होगा, क्योंकि ये कहानी सिर्फ 2025 की कहानी नहीं है, डिकेड्स पुरानी राइवलरी का एक नया चैप्टर है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच टेंशन्स कोई नई बात नहीं है। 1947 के पार्टीशन से लेकर आज तक दोनों देश एक दूसरे के साथ एक अनईजी रिलेशनशिप में है। कश्मीर इशू, लाइन ऑफ कंट्रोल और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, ये सब इस राइवलरी के कोर एलिमेंट्स हैं। लेकिन 2025 में क्यों इतना स्पॉटलाइट इन टेंशंस पे है? लेट्स रिवाइंड थोड़ा सा। अप्रैल 2025 को जम्मू एंड कश्मीर के पहलगाम में एक बड़ा टेररिस्ट अटैक होता है, जिसमें 26 सिविलियंस की जान जाती है। ये अटैक इतना ब्रूटल था कि इसकी कंपैरिजन 26/11 मुंबई अटैक से की गई थी। इंडिया ने इसका ब्लेम पाकिस्तान के बैक्ड मिलिट्री ग्रुप्स पे लगाया, स्पेसिफिकली द रेजिस्टेंट फ्रंट। पाकिस्तान ने इन एलिगेशंस को डिनाई किया, लेकिन इंडिया ने वेट नहीं किया। 7 मई 2025 को इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया, एक सर्जिकल स्ट्राइक जिसमें इंडियन एयरफोर्स ने पाकिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में 9 टेरर कैंप्स को टारगेट किया। ओवर 100 टेररिस्ट मारे गए जो जैश-ए-मोहम्मद, लश्कर-ए-तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन जैसे ग्रुप से जुड़े थे। लेकिन यहाँ से कहानी और इंटेंस हो जाती है। पाकिस्तान ने भी काउंटर अटैक्स किए, इंडियन मिलिट्री साइट्स और अर्बन एरियाज पे स्ट्राइक्स किया। इंडिया ने जवाब में पाकिस्तान के 9 एयर बेसेस को हिट किया, इंक्लूडिंग सेंसिटिव नूर खान एयर बेस नियर रावलपिंडी। ये कॉन्फ्लिक्ट 4 दिन तक चला और मई 10 को यूएस ब्रोकर्ड सीज फायर के बाद रुका। लेकिन सवाल यह है, क्या ये सीज फायर परमानेंट है या सिर्फ एक टेम्पररी पोज? अब यहाँ एक मॉडल का कनेक्शन समझ में आता है। ये ड्रिल ऑपरेशन सिंदूर के जस्ट वीक्स बाद प्लान हुई थी, तो क्या ये ड्रिल सिर्फ एक रूटीन एक्सरसाइज थी या पाकिस्तान को एक मैसेज देने का तरीका है? चलिए इस पर थोड़ी सी डीप डाइव करते हैं। मिलिट्री ड्रिल्स कोई नई बात नहीं है, हर कंट्री अपनी प्रिपेयरनेस टेस्ट करती है। लेकिन जब बात इंडियन पाकिस्तान बॉर्डर की हो तो हर छोटी चीज के जियोपॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस होते हैं। ऑपरेशन सील्ड के पीछे का लॉजिक समझने के लिए हमें 3 एंगल से सोचना होगा। फर्स्ट इज टाइमिंग। ये ड्रिल 7 मई के ऑपरेशन अभ्यास के बाद प्लान हुई, जो इंडिया का पहला नेशन वाइड सिविल डिफेंस ड्रिल था 1971 के बाद। ऑपरेशन सिंदूर के तुरंत बाद जब टेंशंस हाई थी, एक और ड्रिल का अनाउंसमेंट क्यों? एक एक्स पोस्ट में कहा गया कि ये ड्रिल पाकिस्तान को सिग्नल देती है कि इंडिया हर सिचुएशन के लिए रेडी है। लेकिन क्या ये सिग्नल सिर्फ पाकिस्तान के लिए था या डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए भी? सेकेंड पॉइंट आता है यहाँ पर स्केल। ये ड्रिल सिर्फ बॉर्डर स्टेट्स में नहीं बल्कि 22 डिस्ट्रिक्ट्स में होने वाली थी, जिसमें एयर रेड साइरन्स, ब्लैकआउट्स और सिविलियन इवैक्यूएशन रिहर्सल्स शामिल थी। इतना बड़ा स्केल दिखाता है कि इंडिया वॉर लाइक सिनेरियोज के लिए प्रिपेयर कर रहा है। लेकिन सवाल यह है, क्या ये प्रिपरेशन ऑफेंसिव है या डिफेंसिव? थर्ड पॉइंट हमारा यहाँ आता है पोस्टपोनमेंट। अब यहाँ ट्विस्ट है कि ड्रिल जो इतनी बड़ी थी वो लास्ट मिनट पे पोस्टपोन कैसे हुई? एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन्स का एक्सक्यूज दिया गया। लेकिन क्या ये सच में इतना सिंपल है? एक थ्योरी ये है कि इंडिया ने ड्रिल को पोस्टपोन करके पाकिस्तान को कंफ्यूज करना चाहा, या शायद इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से स्टेप बैक लिया। एक बात क्लियर है, ये ड्रिल रूटीन नहीं थी, इसके पीछे एक बड़ा स्ट्रैटेजिक इंटेंट था। लेकिन क्या इंटेंट? पाकिस्तान को दिखाना कि इंडिया किसी भी एग्रेशन का जवाब देने के लिए तैयार है, या फिर डोमेस्टिक ऑडियंस को यकीन दिलाना कि गवर्नमेंट नेशनल सिक्योरिटी पे सीरियस है, या शायद दोनों। अब पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से देखें तो ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान ने भी अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज दिखाई। उन्होंने इंडियन जेट्स को शूट डाउन करने का क्लेम किया, लेकिन सैटेलाइट इमेजरी से ये क्लेम्स कंफर्म नहीं हुए।
पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने कहा कि उन्होंने 5 इंडियन जेट्स और एक ड्रोन को मार गिराया, लेकिन इंडिया ने भी यही कहा कि कोई भी एयरक्राफ्ट बॉर्डर क्रॉस नहीं किया गया। यहाँ एक चीज इंटरेस्टिंग है, पाकिस्तान ने अपने नेशनल कमांड अथॉरिटी एनसीए मीटिंग के अनाउंसमेंट किया, जो उनके न्यूक्लियर आर्सेनल को कंट्रोल करता है। ये एक सबटल थ्रेट था कि अगर कॉन्फ्लिक्ट एस्केलेट हुआ तो न्यूक्लियर ऑप्शन भी टेबल पे है। लेकिन न्यूक्लियर वॉर की बात इतनी सिंपल नहीं। दोनों देश जानते हैं कि न्यूक्लियर एस्केलेशन का मतलब है म्यूचुअल डिस्ट्रक्शन। इस सिचुएशन को ऐसे समझिए, दो नेबर्स हैं जो एक दूसरे के साथ झगड़ा करते हैं। एक नेबर यानी कि इंडिया अपने घर के बाहर बड़ा ड्रिल करता है और दूसरा नेबर पाकिस्तान अपने वीपन्स दिखा के धमकी देता है। लेकिन दोनों को पता है कि अगर फुल ऑन फाइट हुई तो दोनों के घर जल जाएंगे। तो क्या ये ड्रिल्स और काउंटर ड्रिल्स सिर्फ पे पोस्टपोनिंग है? पाकिस्तान ने सीज फायर के बाद कहा कि वो पीस के लिए कमिटेड है, लेकिन अगर इंडिया ने फिर अटैक किया तो वो फोर्सफुली रिस्पॉन्ड करेगा। लेकिन यहाँ एक कैच है, पाकिस्तान के इंटरनल इश्यूज जैसे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और इकोनॉमिक क्राइसिस उन्हें फुल स्केल वॉर के लिए लिमिट करते हैं। फिर भी पाकिस्तान की मिलिट्री अपनी लेजिटिमेसी के लिए इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट को यूज करती है। इंडिया पाकिस्तान के टेंशन्स को समझने के लिए हिस्ट्री में थोड़ा और गहरा जाना जरूरी है। 1947 के पार्टीशन के बाद से कश्मीर दोनों देश के बीच एक फ्लैश पॉइंट रहा। 1965, 1971 और 1999 का कारगिल वॉर, ये सब कॉन्फ्लिक्ट्स की राइवलरी का हिस्सा है। लेकिन रिसेंट ईयर्स में इंडिया का अप्रोच बदला है। 1916 के उरी अटैक और 2019 के पुलवामा अटैक के बाद इंडिया ने सर्जिकल स्ट्राइक्स किए। ऑपरेशन सिंदूर भी इसी स्ट्रैटेजी का एक्सटेंशन है, जीरो टॉलरेंस और टेररिज्म। लेकिन इस स्ट्रैटेजी का डाउन साइड क्या है? हर बार जब इंडिया स्ट्राइक करता है पाकिस्तान भी जवाब देता है और ये साइकिल चलता रहता है। एक और एंगल है इंटरनेशनल कम्युनिटी। यूएस ने इस बार सीजफायर ब्रोकर किया, लेकिन इंडिया ने एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर ने कहा कि ये इंडिया के मिलिट्री एक्शंस का रिजल्ट था, ना कि यूएस मेडिएशन। लेकिन इसमें एक बड़ा ट्विस्ट है, यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने कश्मीर इशू पे मेडिएशन ऑफर किया, जो इंडिया के लिए एक रेड लाइन है। इंडिया का स्टैंड क्लियर है, कश्मीर का एक इंटरनल मैटर है और कोई थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस नहीं चाहिए। बात करते हैं उस चीज की जो अब सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या सीखना है सिचुएशन से अगर आप यूपीएससी, सीडीएस या करंट अफेयर्स के स्टूडेंट हैं। फर्स्ट इज जियोपॉलिटिकल अवेयरनेस होनी चाहिए। इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस एक एवरग्रीन टॉपिक है यूपीएससी के लिए। इंटरनेशनल रिलेशंस, सिक्योरिटी इश्यूज और मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चंस में ये टॉपिक आता ही आता है। ऑपरेशन सिंदूर और ऑपरेशन सील्ड जैसे इवेंट्स को केस स्टडी के रूप में पढ़िए। इनका इम्पैक्ट रीजनल स्टेबिलिटी, न्यूक्लियर डिटरेंस और ग्लोबल डिप्लोमेसी पे क्या है। सेकेंड आता है स्ट्रैटेजी थिंकिंग। डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए ये ड्रिल्स दिखाते हैं कि मॉडर्न वारफेयर में सिविल डिफेंस और इंटर एजेंसी कोऑर्डिनेशन कितना इंपॉर्टेंट है। एयर रेड साइरेंस, ब्लैकआउट्स, इवैक्यूएशन, ये सब वॉर टाइम सिनेरियोज के लिए क्रिटिकल है। थर्ड आता है क्रिटिकल एनालिसिस। हर न्यूज को फेस वैल्यू पे मत लो, जैसे कि ड्रिल पोस्टपोन हुई तो क्या वजह थी, ऑफिशियल स्टेटमेंट के पीछे क्या छुपा है। क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप कीजिए, जो यूपीएससी मेंस और इंटरव्यू के लिए जरूरी है। और एक प्रो टिप, करंट अफेयर्स के लिए न्यूज़पेपर्स लाइक द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस और क्रेडिबल सोर्सेज लाइक द डिप्लोमेट पढ़िए। एक्स पे भी डिस्कशंस देखिए, लेकिन उन्हें ब्लाइंडली ट्रस्ट मत कीजिए। ये एक बड़ा सवाल है यहाँ पे, आगे क्या होगा? क्या ये मॉक ड्रिल एक बड़े मिलिट्री ऑपरेशंस का प्रिकर्सर है या सिर्फ एक स्ट्रैटेजिक पोस्चरिंग है? एक्सपर्ट्स का कहना है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही न्यूक्लियर पावर्स हैं, इसलिए फुल स्केल वॉर का रिस्क बहुत कम है, लेकिन लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट्स जैसे सर्जिकल स्ट्राइक्स या ड्रोन अटैक्स फ्यूचर में भी हो सकते हैं। इंडिया का फोकस अब डिफरेंस पे है। इन पाकिस्तान को ये मैसेज देना कि कोई भी टेरर अटैक का जवाब मिलेगा, लेकिन इसमें रिस्क भी है। हर स्ट्राइक के बाद एस्केलेशन का डेंजर बढ़ता है और इंटरनेशनल कम्युनिटी स्पेशली यूएस और चाइना इसमें अपना रोल प्ले करते हैं। चाइना जो पाकिस्तान का क्लोज एले है, इस कॉन्फ्लिक्ट में इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है, क्योंकि पाकिस्तान के वेपन्स मोस्टली चाइनीज ओरिजिन के हैं। ये एक चेस गेम है, हर मूव सोच समझ के खेलना पड़ता है। इंडिया चाहता है कि पाकिस्तान टेररिज्म को सपोर्ट ना करे, लेकिन पाकिस्तान के लिए ये एक स्ट्रैटेजिक टूल है। तो क्या ये साइकिल कभी खत्म होगा या हम एक और कॉन्फ्लिक्ट के लिए डूम्ड हैं? ये थी एक डिटेल्ड एनालिसिस इंडिया के मॉक ड्रिल्स और पाकिस्तान के साथ टेंशंस की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको हर न्यू अपडेट मिल सके। कमेंट सेक्शन में बताइए आपको क्या लगता है, क्या ये मॉक ड्रिल सिर्फ शो ऑफ है या इंडिया किसी बड़े मूव की तैयारी में है? और यूपीएससी एस्पिरेंट्स कोई स्पेसिफिक टॉपिक है जिसे आप नेक्स्ट वीडियो में कवर करना चाहते हैं तो लेट मी नो। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, क्यूरियस बनिए, जियोपॉलिटिक्स के लिए समझते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।